अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये कैसे हो सकता है कि हम होंडा मोटरसाइकिल को भूल जाएं। हमारे पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो म्यारी और पायदार मोटरसाइकिल होंडा कंपनी की बाइक्स हैं। हाँ, ये अलग बात है कि इनकी जो कीमतें हैं आसमानों से बातें कर रही हैं। कुछ लोग इनकी कीमतों की वजह से होंडा कंपनी को लाइक नहीं करते, लेकिन अगर ओवरऑल पाकिस्तान में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो बाइक बिकती है वो होंडा कंपनी की है, चाहे सीडी मोटरसाइकिल हो, 125 मोटरसाइकिल हो या 150 सीसी बाइक हो। तो अगर आप भी होंडा मोटरसाइकिल कंपनी को लाइक करते हैं, इनके जो मॉडल पाकिस्तान की मार्केट में दस्तयाब है, इनके ताज़ा तरीन रेट्स आज की वीडियो में हम आपको अपडेट करेंगे। सबसे जो छोटा मॉडल है हमारे पाकिस्तान की मार्केट में होंडा कंपनी का CD70, 3 कलर में ये बाइक आपको मिल जाएगी, ब्लू कलर, रेड कलर और ब्लैक कलर। इसकी कीमत की बात करें तो 1,57,900 रुपये इसका आज का ताज़ा तरीन रेट है। अगर आप CD ड्रीम मोटरसाइकिल को लाइक करते हैं, ये बाइक भी आपको 3 कलर में मिल जाएगी। इस मॉडल में आपको ब्लैक, रेड और सिल्वर कलर मिलेगा। कीमत की बात करें तो CD ड्रीम मोटरसाइकिल होंडा कंपनी का आपको मार्केट में मिलेगा 1,68,900 रुपये की रेंज में। पेट्रोल एवरेज में देखा जाए तो CD70 मोटरसाइकिल हो या CD ड्रीम मोटरसाइकिल, ये लाजवाब है। इसके बाद अगर आपकी फैमिली थोड़ा बड़ी है तो आप फिर होंडा कंपनी का पेराइडर 100 मोटरसाइकिल खरीद लें। पायदार और मजबूत मोटरसाइकिल है, वजनी बाइक है, रोड ग्रिप भी इस बाइक की बहुत अच्छी है। पेट्रोल एवरेज में देखा जाए तो पेराइडर 100 मोटरसाइकिल आपको 1 लीटर में 40 से लेकर 45 किलोमीटर का सफ़र फराहम करती है। कीमत की बात करें तो पेराइडर 100 मोटरसाइकिल आज की डेट में आपको मिलेगा पाकिस्तान में किसी भी होंडा शोरूम पर आप चले जाएँ 2,08,900 रुपये की रेंज में। ये बाइक भी रेड कलर में, ब्लैक कलर में और ब्लू कलर में दस्तयाब है। इसके बाद नौजवानों की पसंद CG125 किक स्टार्ट अगर आप ख़रीदना चाहते हैं 2,34,900 रुपये में आपको मिलेगा। ब्लैक और रेड कलर में ये मॉडल पूरे पाकिस्तान में दस्तयाब है। CG125 मोटरसाइकिल अपने साउंड की वजह से पूरे पाकिस्तान में जाना पहचाना जाता है। अगर आप CG125 सेल्फ स्टार्ट एडिशन ख़रीदना चाहते हैं, ये बाइक आपको मार्केट में मिलेगी 2,82,900 रुपये की रेंज में। ब्लैक और रेड कलर में ये बाइक भी दस्तयाब है। अगर आप CG125 गोल्ड एडिशन ख़रीदना चाहते हैं 2,92,900 रुपये में मिलेगा। ये मोटरसाइकिल भी 2 कलर में पूरे पाकिस्तान के होंडा के शोरूम के ऊपर अवेलेबल है, रेड और ब्लैक कलर में। ओवरऑल देखा जाए तो CG125 गोल्ड एडिशन बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत मोटरसाइकिल है। बाकी चॉइस पब्लिक की होती है, हमने आपको कीमतें अपडेट करना होता है। हम ये आपको नहीं बोलते कि आप ये मॉडल ही खरीदें, चॉइस हमेशा आप लोगों के पास होती है। आप अगर होंडा कंपनी को लाइक करते हैं तो इनके ये मॉडल मार्केट में आप खरीद सकते हैं। अगर आप CB125F मोटरसाइकिल खरीदना चाहते हैं, 4 कलर में ये बाइक आपको पाकिस्तान में होंडा के शोरूम पर मिल जाएगी। कीमत की बात करें तो ये मोटरसाइकिल 3,90,900 रुपये में आपको मिलेगा। इसके बाद बारी आती है CB150 सीसी हैवी बाइक। कीमत की बात करें तो ये मोटरसाइकिल आपको 4,97,900 रुपये में स्पेशल एडिशन मिलेगा। आने वाले दिनों में अगर डॉलर की कीमतों में और इजाफा होता है, सुनने में आ रहा है कि IMF का बहुत ज़्यादा दबाव है कि डॉलर जो है ये 300 रुपये से लेकर 330 रुपये की रेंज में किए जाए। अगर डॉलर महंगा होगा तो हमारे पाकिस्तान में तमाम बाइक्स कंपनी की जो कीमतें हैं पहले ही आसमानों से बातें कर रही हैं, इनमें और इजाफा आपको नज़र आएगा। अब तमाम शहजादों का बहुत शुक्रिया वीडियो वॉच करने का। अगर आप होंडा बाइक ख़रीदना चाहते हैं, यामा मोटरसाइकिल ख़रीदना चाहते हैं, सुजुकी मोटरसाइकिल ख़रीदना चाहते हैं, सोलर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हो तो फिर आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह जहाँ पर डेली बेसिस पर आपको नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। अपना बहुत सा ख्याल रखें, गर्मी से बच कर रहें, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।